हेलो एवरीवन, मैं हूँ रिंकू नाटा एंड वेलकम टू माय चैनल रिंकूज़ किचन। आज हम बनाएंगे इम्यूनिटी बूस्टर मसाला, जो कि बहुत आसान है और हमारे किचन में जो मसाले अवेलेबल है उसी से हम बनाएंगे। और वैसे भी कोविड के चलते हमें इम्यूनिटी बूस्ट करना बहुत ज़रूरी है। कोविड से फाइट करने के लिए हमारी इम्यूनिटी अच्छी होनी चाहिए। तो ये हम इम्यूनिटी बूस्टर पाउडर हम हर चीज़ में बना के डालेंगे, तो उससे हमें फ़ायदा होगा इम्यूनिटी बूस्ट करने में। तो चलिए हम फटाफट से बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टर मसाला। तो इम्यूनिटी बूस्टर मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं इस टाइप के ये 4 स्टिक ऑफ सिनेमन। फिर मैंने लिया है 1 चम्मच, बड़ा चम्मच भर के लौंग। ये ऐसा वाला चम्मच लिया है मैंने, आप कोई भी चम्मच ले सकते हैं। फिर मैंने यहाँ लिया है 2 बड़े चम्मच भर के सौंफ। 1 लिया है मैंने जायफल। फिर यहाँ मैंने ली है 11 पीस मैंने ली है बड़ी इलायची। ये मैंने ली है 11 पीस छोटी इलायची। ये लिया है मैंने 1 चम्मच जीरा, 1 बड़ा चम्मच जीरा। ये मैंने 2 बड़े चम्मच सौंठ का पाउडर लिया हुआ है। ये लिया है 2 बड़े चम्मच ब्लैक पेपर काली मिरी। और मैंने लिया है 1/4 टीस्पून अजवाइन। और 1 बड़ा चम्मच भर के मैंने लिया है अक्खा दाना। और ये लिया है 2 स्टार एनीस। तो हम सबसे पहले इसे ड्राई रोस्ट करेंगे। मैंने गैस ऑन कर दिया है, पैन को थोड़ा गरम भी कर दिया है। तो इसमें हम पहले डालेंगे सौंफ और जीरा। क्वांटिटी मैंने आपको पहले ही बता दी है। और इसे हम ऐसे हल्के हल्के से चलाएंगे। आंच को बिल्कुल स्लो रखना है, स्लो टू मीडियम रखना है। हमें इसे हल्का सा भूनना है ताकि इसमें से इसकी नमी निकल जाए। हमें इसमें बिल्कुल भी इसे जलाना नहीं है, ओवर कुक नहीं करना है, इसको पिंकिश नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। हम बस इसकी नमी निकाल देंगे इसमें से, जो भी अगर कुछ रहेगा तो। इसलिए हम इसे हल्का सा भून लेंगे ताकि ये सीख जाए, गर्म हो जाए तो इसमें नमी निकल जाए। तो इससे क्या होगा, इससे फ़ायदा ये है हमें कि हम जब मिक्सर में पीसेंगे तो ये पाउडर अच्छे से हो जाएगा और बहुत अच्छा पाउडर होगा। और हमें इसे काफ़ी टाइम तक रखना भी है, स्टोर करना है बोतल में, तो ये रहेगा भी, क्योंकि इसमें नमी नहीं है तो लंबा चलेगा हमारा वो पाउडर। ये जीरा भून चुका है। इसमें मैं डालती हूँ अजवाइन, लौंग और काली मिर्च। बस इसे हम कम से कम 1 आध मिनट तक रोस्ट करेंगे। ये हमारे मसाले हो चुके हैं रोस्ट। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे छोटी इलायची, ये बड़ी इलायची, अक्खा दाना, ये स्टार फूल और ये सिनेमन डालेंगे हम इसको इसे तोड़ के। और ये जो है नटमेग, इसे हम हमारे खमन दस्ते में जो भी है आप उसमें इसको थोड़ा सा तोड़ दीजिए। और हम इसे ऐसे डालेंगे और ऐसे सेकेंगे हम, ताकि हमारे मिक्सर में ये अच्छे से पीस जाए, हमारे मिक्सर की ब्लेड ख़राब नहीं हो। और बस इसे हम इस तरह से इसे भी हल्का सा भूनेंगे। अब हमारी सारी चीज़ें भून चुकी है और ये सब हम एक प्लेट में इकट्ठा कर दिया है। और इसे हम इस मसाले को हम कम से कम 5 से 10 मिनट तक ठंडा होने देंगे हल्का सा। और फिर हम इसे मिक्सी में पीसेंगे। चलिए, अब हमारे ये मसालों को ठंडा होते हुए 5 से 7 मिनट हो चुकी है। हम इसे ज़्यादा नहीं रखेंगे, ज़्यादा ठंडा होने के लिए। और हम इसे ट्रांसफ़र करते हैं हमारे मिक्सी में।
ये सारी चीज़ें इसमें डाल दी और इसी के साथ हम डालेंगे ये सौंठ का पाउडर। ये पाउडर फॉर्म में लिया है हमने, ये आप चाहिए तो अक्खा भी ले सकते हैं, मेरे पास पाउडर फॉर्म में अवेलेबल था। और ये भी हम मिक्सी में डाल देंगे और अब इसे हम मिक्सी कर लेंगे। हाँ, अब इसे हम पीस लेंगे। चलिए, तो हमारा मसाला पीस चुका है। इम्यूनिटी बूस्टर मसाला हमारा तैयार है। ये देखिए, ये ऐसा इसका कलर है और ऐसा पीसा हुआ है। इसे मैंने थोड़ा सा दरदरा रखा हुआ है, एकदम पाउडर फॉर्म में नहीं किया है, आप देख सकते हैं। एकदम दरदरा सा रखा है टेक्सचर इसका, ताकि ये जो भी है मसाले थोड़े से हम जब भी हम डालेंगे, जिसमें भी डालेंगे, मैं आपको बताती हूँ हम कैसे यूज़ करेंगे इसका, तो इसका फ्लेवर भी आएगा, खुशबू भी आएगी। चलिए, अब मैं आपको बताती हूँ इसे इस्तेमाल कैसे करना है। सबसे पहले हम इसे एक अच्छे से एयर टाइट कंटेनर में हमारा मसाला भर के रख देंगे। ये मेरा 310 ml का कंटेनर है, ग्लास जार है। ये देखिए, इसमें मैंने दबा दबा के इसे भरा है। ये इतना पाउडर हमारा बन जाता है जितनी सामग्री दिखाई मैंने आपको उसमें। यहाँ पर मैंने 1 कप पानी लिया हुआ है, बॉईल हो चुका है पानी हमारा 1 कप, और इसमें मैं डाल रही हूँ हमारा इम्यूनिटी बूस्टर मसाला। देखिए, मैंने इतना सा लिया है, 1 छोटा चम्मच भर के इसमें डालूँगी मैं ये। इसे अच्छे से उबलने देंगे। और इसमें मैं डालूंगी चुटकी भर हल्दी। इसे हम अच्छे से उबलने देंगे। इसमें 1 बॉईल आते ही हम इसे उतार लेंगे। अब ये देखिए, हमारा ये पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। हम गैस बंद करते हैं और इसे छानते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा इम्यूनिटी ड्रिंक तैयार है। इसमें मैं डालूंगी नींबू, और इसमें हम हनी भी डाल सकते हैं। अगर आपको टेस्ट का थोड़ा सा ऐसा लगता है तो आप इसमें थोड़ा सा हनी मिलाकर भी पी सकते हैं। और हाँ, ये आप हफ्ते में 2 बार या 3 बार पीजिए, इससे ज़्यादा मत पीजिए। तो है ना, हमारा इम्यूनिटी ड्रिंक तैयार है। अब मसाले का दूसरा यूज़ बताती हूँ मैं। ये मैंने 1 कप पानी रखा है बॉईल करने के लिए, बॉईल हो चुका है। और ये है, इसमें डाल रही हूँ मैं 2 चम्मच चाय पत्ती। ये चाय है जो हम रोज़ पीते हैं, वही चाय है। इसमें डालूंगी मैं बिल्कुल इतना सा हमारा इम्यूनिटी बूस्टर मसाला, और इसे हम उबलने देंगे अभी अच्छे से। एक मिनट तक उबलने देंगे। हमारा 1 मिनट हो चुका है और इसमें मैं डाल रही हूँ दूध। ये तो कॉमन स्टेप्स है दोस्तों, ये तो हम सब बनाते होंगे चाय। मैं थोड़ी सी ज़्यादा दूध वाली चाय पीती हूँ, तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा डाल रही हूँ। और अब डाल रही हूँ मैं इसमें चीनी, 2 चम्मच। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें एक उबाल आने तक इसे उबालेंगे। ये देखिए, चाय में उबाल आ चुका है और अब इसे हम छान लेंगे। यानी हमारा ये मसाला हम चाय में भी यूज़ कर सकते हैं, हम इसे इम्यूनिटी ड्रिंक के हिसाब से भी पी सकते हैं पानी में उबाल के। और सेम टू सेम, आप चाय नहीं पीते हो और कॉफ़ी पी रहे हो तो आप इसे इतनी सी क्वांटिटी में आप कॉफ़ी में भी डाल सकते हैं। और अब मैं आपको बताऊंगी तीसरा तरीका। लीजिए, हमारी ये गर्मा गर्म चाय भी तैयार है, और इसी तरह से आप कॉफ़ी भी बना सकते हैं। और अब हम बनाते हैं हमारा तीसरा ड्रिंक। तीसरा ड्रिंक है दोस्तों दूध में डाल के। हम इसे दूध में डाल के भी बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को दे सकते हैं।
जैसे मैंने ये गरम दूध दिया है, इसमें मैं डाल रही हूँ 2 चम्मच चीनी और मैं डालूँगी इसमें चुटकी भर, बिल्कुल चुटकी भर हमारा इम्यूनिटी बूस्टर मसाला, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और बच्चों को पिला देंगे। तो इस तरह से हमारे बच्चों की भी इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। तो हमारा इम्यूनिटी बूस्टर मसाला रेडी है, जो कि हम हमारे डे टू डे लाइफ में जो हम खाते पीते हैं उसमें मिक्स करके हम ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने दूध और चाय रखी है। ग्रीन टी जो मैंने बनाया था काढ़ा, वो तो मैंने पी लिया है, इसलिए यहाँ पर नहीं दिख रहा है। तो बस इस तरह से आप भी बनाइए और आप लोग भी अपनी इम्यूनिटी बढ़ाइए। और बहुत आसान है ये पाउडर बनाना, झटपट से घर पर बन जाता है, बहुत आसान है। और इसे हम अच्छे से कंटेनर में भर के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, बाहर रख सकते हैं। और आप एक बार बनाओगे ये खुद से घर पर, तो आप बार बार ये बनाते रहोगे। बस एक ही चीज़ मैं बोलना चाहूँगी फिर से कि ये हमें मसाला, अगर हम जैसे ग्रीन टी बनाते हैं, इसका जैसे इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक बनाया हमने, ये हमें रोज़ रोज़ नहीं पीना है डाल के, ये बहुत हीट करता है। हमने इसमें काफ़ी हीट वाले मसाले डाले हुए हैं, तो हमें इसे रोज़ नहीं पीना है डाल के। और अपनी आप जो क्वांटिटी डालते हो वो क्वांटिटी भी आप संभाल के डालिए, क्योंकि अच्छी खासी चीज़ें हमने सब डाली हुई है। तो ये मसाला एक बहुत छोटी चम्मच, आधी चम्मच बहुत हो जाता है। दूध में तो चुटकी भर मसाला अपना काम कर लेता है। तो ठीक है ना, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। और ये आप अपने दोस्तों को फॉरवर्ड कीजिए, रिश्तेदारों को फॉरवर्ड कीजिए, ताकि वो भी ये मसाला घर पे बना सके और इम्यूनिटी बढ़ा सके। वैसे इम्यूनिटी कोई 1 या 2 दिन में नहीं बढ़ती है दोस्तों, पर हम कोशिश कर सकते हैं कि हम फिट और फाइन रहे। थैंक यू।